मुंबईत महाराष्ट्रात परिक्षेत्राच्या टपाल विभागातही आयोजित रोजगार मेळाव्याला केंद्रीय पोलाद आणि ग्रामीण विकास राज्यमंत्री फगनसिंह कुलस्ते यांची उपस्थिती लाभली या उपक्रमाअंतर्गत दहा लाख नोकऱ्या पुरवण्याचं सरकारचं उद्दिष्ट असून येत्या काही वर्षात ते पूर्ण करण्यासाठी सरकार प्रतिबद्ध असल्याचं कुलस्ते यांनी सांगितलं यावेळी महाराष्ट्राचे पर्यटन मंत्री मंगलप्रभात लोढा देखील उपस्थित होते नव्यानं नियुक्त झालेल्या उमेदवारांनी देशाच्या विकासात योगदान द्यावं असं आवाहन लोढा यांनी यावेळी केलं नवनियुक्त उम्मेदवार नियुक्ति पत्र दे केन्द्र सरकार विविध विभाग नौकरी सा निवड़े उम्मीदवार कुल मिलाकर के आज मुंबई के अंदर 169 ऐसे हमारे अभ्यर्थी हैं जिनको हमने नियुक्ति पत्र जारी किया है ये बहुत बड़ा हमारे देश के लिए और हमारे रोजगार बेरोजगार लोगों के लिए उनको बहुत ये प्रसन्नता का विषय है कि उनके माँ बाप सभी और पूरी ईमानदारी के साथ में इस पूरे काम को पारदर्शिता के साथ में प्रधानमंत्री जी ने पूरे स्वयं इसको मॉनिटर करते हैं और उस आधार पर पूरे देश भर में इस प्रकार का आयोजन करते हैं और ये हमारे सबके लिए भी प्रसन्नता का विषय है विशेषकर बेरोजगारों के लिए जो रोजगार मेला है ये प्रधानमंत्री की एक नई पहल है और इसके थ्रू हमें एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है और ये एक अनएम्प्लॉयमेंट युवा के लिए बहुत ही बड़ी चीज़ है और जैसे कि सी प्रिंसिपल सी का वर्क है कि ये जो लाइसेंसी अथॉरिटीज़ है टेली ऑपरेटर्स जो प्रोवाइड करते हैं उनके बैंक गारंटीज वगैरह को देखता है सो मैं चाहूंगी कि इस ऑफिस के थ्रू मैं इस वर्क को और स्ट्रीमलाइन में फॉलो करूँ और अपना बेस्ट दूँ आज मैं बहुत प्रसन्न हूँ क्योंकि मेरी नियुक्ति भारतीय डाक डाक विभाग में ग्रामीण डाक सेवक के पद पर हुई है आज इस जगह पर मुझे नियुक्ति का पत्र माननीय मंत्री महोदय के हाथ से प्राप्त हुआ है ये मेरे लिए गौरव का शत है मैं आश्वासन देती हूँ कि मैं मेरा काम प्रामाणिकता से पूर्ण करूँगी नासिक पोस्टिंग है ग्रामीण डाक सेवक या पदा मला आज विश्वास होत नाही आहे की आज मंत्री महोदयांच्या हातांनी माझं मला नियुक्तीपत्र मिळालेलं आहे मी खूप आनंदी आहे आणि मी माझं काम पूर्ण इमानदारीने करेल आणि पूर्ण मेहनतीने करेल